हेलो फ्रेंड, ये आप देख सकते हैं हमारे पास इंटेक्स की वॉशिंग मशीन आई हुई है। इसमें प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये लोड बिल्कुल नहीं उठा रही है। इसमें एक या दो भी कपड़ा डाल दो तो नहीं चल रही है। तो इसमें बताएंगे आज को आप कि इसमें क्या ख़राब है। चलिए अभी हम हाथ से इसको लोड डाल के दिखाते हैं आपको कि कैसी आवाज़ आ रही है इसमें। आवाज़ सुनिएगा इसकी, साउंड इसका देखिए काफ़ी तेज़ है। ये आवाज़ सुन सकते हैं आप, जिसे कोई गरारी घिस रही हो। इसमें गियर बक्से में गरारी होती हैं, वो मिस हो गई हैं। तो इस सिचुएशन में आपका गियर बक्सा ख़राब है। तो फिर आज हम आपको इसकी पूरी एक एक चीज़ डिटेल में बताएंगे कि कैसे बदलना है, कैसे खोला जाएगा। ये हमारे टेक्नीशियन भाई लोग भी देख सकते हैं, बाकी कोई नॉर्मल आदमी भी कर सकता है ये काम। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये देख सकते हैं ये गियर बक्सा है हमारा, इसको बाहर निकालना है। वीडियो पूरी वॉच करिएगा आप, आपको अच्छे से डिटेल में आपको समझाऊंगा मैं। अब आप ये सबसे पहले पेच खोलना है आपको। ये साइड में लगे होते हैं, चारों साइड पेच होते हैं। इसके पेच खोलना है, देख सकते हैं खोल रहा जैसे कि पेच। तो आप देखिए रहे सब कैसे खुल रहे हैं, वैसे ही आपको भी खोलना। तो वीडियो हमने थोड़ी फास्ट कर दी ताकि हम जल्दी से आपको समझा पाएँ। ये इसकी बेल्ट उतार लेनी है। अभी इसमें नीचे और पेच लगे हैं, दिखाएंगे आपको वो भी हम। ये बेल्ट इसके इसे घुमा के एक साइड से उतारनी है। ये मशीन को अब हम खड़ा कर लेंगे ताकि इसमें नीचे साइड में पेच लगे होते हैं तो वो दिखते नहीं ना सही से। ये देख सकते हैं इसके अंदर 3 पेच होते हैं, देख रहे हैं 3 होल दिख रहे होंगे आपको। इसके अंदर 3 पेच लगे होते हैं, ये भी आपको खोल लेना है सही से। इसके लिए आपको मैग्नेट वाला पेच का यूज़ करना पड़ेगा, जो कि हम कर रहे हैं ये वाला। अब ये आपको स्पिन मोटर के साकर दिख रहे होंगे, 3 ये साकर हैं। इसके भी पेच खोल के लॉक निकाल लेना है, जिसमें कि हमारा ये आधा पार्ट बाहर करना है ना पूरा हमको। तो इसके तीनों पेच आपको खोल के सारे लॉक इसके अंदर कर देना है। देखिए अभी हम खोल के दिखाते हैं आपको, वीडियो थोड़ा फास्ट कर दे रहे हैं। ये देख सकते हैं हम, ये इसकी स्पिन मोटर है। इसका आप ड्रम भी अलग कर सकते हैं या फिर साकर। तो आपको जो सिंपल लगे वो करिएगा, उससे कोई दिक्कत नहीं है। ये देख सकते हैं हमारे सब साकर निकल चुके हैं। अभी इसका ड्रेन पाइप फंस रहा है, इसको भी निकाल के पूरी बॉडी अलग कर लेंगे हम। ये देख सकते हैं हमने इसका पूरा एक हिस्सा अलग कर दिया, बॉडी इसकी खुल चुकी है। ये हमारा गियर बक्सा है जो कि ख़राब था। आपको ऐसे इसकी बॉडी ऊपर पलटा के रख लेनी है, जिसमें कि काम करने में कोई प्रॉब्लम ना हो, कुछ परेशानी ना हो, आराम से हो जाए। ये देख सकते हैं जिसे हमने रखा है। अब आपको सबसे पहले इसकी पुली खोल लेना है। ये पुली लगी हुई है, 6 पेच का गियर बक्सा है ये। इसकी पुली आपको सबसे पहले अलग कर लेना, जिसमें कि सारे पेच आपको दिख जाएं, सामने खोल पाएँ आप। और इसका पल्सीलेटर जो होता है अंदर चक्का, वो हमने पहले ही खोल लिया था। उसमें कुछ करना नहीं होता, आपको एक पेच खोल के ऊपर उठाना रहता है चक्का, बस आपका हो जाएगा काम। फिर उसके बाद ये आपका पूरा बता रहे हैं कैसे खुलेगा। ये पुली का नट हमारा खुल गया। अभी इसको हटा के दिखाएंगे आपको। ये देख सकते हैं इसमें ये पेच लगे हुए हैं, 6 पेच होते हैं। ये 6 पेच आपको खोल के गियर बक्सा बाहर निकालना है। अभी हम आपको निकाल के दिखाएंगे इसको, वीडियो फास्ट कर दे रहे हैं।
इसमें आपको ऐसे पीछे पेचकस डाल के बाहर की तरफ निकालना है, आराम से आपका गियर बक्सा बाहर आ जाएगा। ये देखिए। अब मैं इसकी लगाने की नेक्स्ट टाइम वीडियो अपलोड कर दूंगा। आप लोग कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा करिएगा।